تیری ایک مشت خاک کے بدلے لونا ہرگز اگر بہشت ملے. وہ بہشت ہمارا ہندوستان ہے جس کے بارے میں مولانا الطاف حسین علی نے کہا تھا کہ تیری اے ہندوستان تیری ایک مٹھی خاک کے بدلے اگر اللہ ہمیں جنت بھی دے تو اس کا ہم انکار کر دیں گے. یہی جذبہ ہر ہندوستانی کا ہونا چاہیے. یوم جمہوریہ کے موقع پر تمام پروگرام ڈی ڈی اردو منعقد کر رہا ہے, اس میں سے ایک خاص پروگرام جو جس کا نام ہے ہندی ہم وطن, مشاعرے کی شکل میں آپ تک ہم لے آ رہے ہیں. آئیے اس مشاعرے کو شروع کرنے سے پہلے ایک رسم ہوتی ہے, رسم شمع افروزی. ہم بہت التماس کے ساتھ گزارش کرتے ہیں اس چینل کے ہیڈ ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل جناب انیل کمار شریواستو صاحب سے کہ آئیں اور وہ رسم شمع افروزی کے فرائض کو انجام دیں. جناب انیل کمار شریواستو صاحب. ہوشیاری دلے نادان بہت کرتا ہے, رنج کم سہتا ہے, اعلان بہت کرتا ہے, رات سے جیت تو سکتا نہیں لیکن یہ چراغ کم سے کم رات کا نقصان بہت کرتا ہے. لیکن دوستو آج جو چراغ یہاں پر روشن کیا جا رہا ہے, یہ چراغ نہ صرف راتوں کا نقصان کرتا ہے بلکہ اندھیروں پر اس نے جیت بھی حاصل کی ہے. یہ وہ چراغ ہے جسے ہم جمہوریت کا چراغ کہتے ہیں, اور آج یوم جمہوریت کے موقع پر یہ چراغ مشاعرے کی شکل میں یہاں پر روشن کیا جا رہا ہے. یوم جمہوریت دراصل ایک ایسا پھول ہے, ایک ایسا گلاب ہے کہ جو آزادی کے پودے پر کھلا ہوا ہے, جو بہت خوشنما ہے. وہ آزادی جو ہمارے بزرگوں نے, ہمارے پرکھوں نے اپنا خون بہا کر حاصل کی تھی, وہ آزادی کی جو کڑی مشقت کے بعد حاصل کی گئی تھی, یوم جمہوریت اسی آزادی کے تحفظ کی بات کرتا ہے. تو آئیے آپ کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے ہم اس مشاعرے میں آپ کا استقبال کرتے ہیں, اور سب سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ ان شعرا سے آپ کا تعارف ہو جائے جو آج کے اس مشاعرے میں اپنا کلام پیش کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب خالد اعظمی صاحب, جناب جاوید مشیری صاحب, وہ سینئر شاعر جناب عرفان اعظمی, جناب شاہد انور صاحب, محترمہ سروجنی تنہا, ڈاکٹر سلمہ شاہین صاحبہ, محترمہ علینا اطرت, جناب ذاکر علی ذاکر, اور جناب لکشمی شنکر واجپی صاحب جو بہت ہی ورشٹھ کوی اور شاعر ہیں. میں ان تمام شعرا کا بھی آپ سب کی طرف سے خیر مقدم کرتا ہوں, اور آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ بھی ایک مرتبہ ان سب شعرا کا تالیوں کی گونج میں خیر مقدم کریں. آئیے مشاعرے کا آغاز کریں, اور سب سے پہلے میں گزارش کرنا چاہتا ہوں ایک بہت ہی معتبر آواز, ایک بہت ہی خوبصورت لب و لہجے کے شاعر, وہ شاعر کے جو نہ صرف اچھا کلام کہتا ہے, اچھی شاعری کرتا ہے, بلکہ جس کو سخن کا جو علم ہے, جس کو ہم عروض کہتے ہیں, جس کو فن کہتے ہیں, اس پر بھی دسترس حاصل ہے. اور ایسا بہت کم ہوتا ہے کہ اتنی کم عمری میں لوگوں کو یہ فن حاصل ہو جائے. جناب جاوید مشیری صاحب اس فن میں یکتا ہیں, بہت اچھا شعر کہتے ہیں, بہت اچھی شاعری کرتے ہیں. میں ان سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں, شعر کے ساتھ میں ان کا خیر مقدم کرتا ہوں کہ خون شہیدان وطن کا رنگ لا کر ہی رہا, خون شہیدان وطن کا رنگ لا کر ہی رہا, آج یہ جنت نشاں ہندوستان آزاد ہے. آئیے مشاعرے کا آغاز کریں جناب جاوید مشیری صاحب کے کلام سے, کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے خوبصورت شعروں سے نوازیں. غزل سے پہلے چار مصرے جشن جمہوریت کے حوالے سے سماعت فرمائیں. جشن جمہور کی مبارک باد. واہ, جشن جمہور کی مبارک باد. جشن جمہور کی مبارک باد, صبح پر نور کی مبارک باد. کیا بات ہے, صبح پر نور کی
मुबारकबाद जिसने हमको शऊर बख्शा है। बहुत खूब। जिसने हमको शऊर बख्शा है ऐसे दस्तूर की मुबारकबाद। क्या कहनी है। ऐसे दस्तूर की मुबारकबाद। क्या कहनी भाई जावेद साहब। सुबह पुरनूर की मुबारकबाद। खूबसूरत आगाज़ हुआ आज के इस मुशायरे का। हिंदी है हम जिसको उन्वान दिया गया है। आइए सिलसिले को आगे बढ़ाता हूँ। मजाज ने कहा था कि तेरे आँचल तेरे माथे पे ये आँचल बहुत ही खूब है लेकिन मजाज ने कहा था कि तेरे माथे पे ये आँचल बहुत ही खूब है लेकिन तो इस आँचल से एक परचम बना लेती तो अच्छा था। तो नाज़रीन आज बहुत सी ख़वातीन हैं कि जिन्होंने अपने माथे के आँचल को परचम बनाया है, जिन्होंने घरेलू जिम्मेदारियों के साथ समाजी और वतनी जिम्मेदारियों को समझा है। एक ऐसी कवित्री एक ऐसी शायरा आज की फहरिस्त में मौजूद हैं जिनका नाम है सरोजिनी तन्हा। मैं उनसे गुजारिश करता हूं कि वो तशरीफ़ लाएं और आज के इस मुशायरे को अपनी कलाम की खुशबू से महका दें। मोहतरमा सरोजिनी तन्हा साहिबा। शुक्रिया मोहतरमा। सभी को मेरा आदाब नियाज और यम जमहूरिया की आप सभी को मुबारकबाद देती हूँ। और चंद मिसरे मुल्क के जानिसारों की जानिब से उन्हीं को बतौर खिराज अकीदत पेश करती हूँ कि हो मैसर यहाँ सबको चैन व अमन, हो मैसर यहाँ सबको चैन व अमन, जश्न की शान देखें चमन दर चमन, माँ पे कुर्बान होते गए तन्हा हम, बांध कर अपने सर पे तिरंगा कफन, बांध कर अपने सर पे तिरंगा कफन। ये तिरंगा हमारी खुशी का सबब, ये तिरंगा हमारी खुशी का सबब, इसकी खातिर लुटाते हैं ये जान हम, हमको मर के भी मिट्टी वतन की मिले, जहाँ भी जाए तो लिपटे तिरंगे से तन, जहाँ भी जाए तो लिपटे तिरंगे से तन। बहुत खूब। हम सभी अमन पसंद मुल्क के बाशिंदे हैं और हमारी कोशिश भी यही होनी चाहिए कि मुल्क में अमन चैन कायम रहे। चंद मिसरे और देती हूँ कि नम है ज़मीन दिल, नम है ज़मीन दिल यूँ अदावत न पालिए। क्या बात है। नम है ज़मीन दिल यूँ अदावत न पालिए, नफरत के तोहम दिल की ज़मीन पर न डालिए, मेहमा जो दिल में आए न जाने का नाम ले। बहुत खूब। मेहमा जो दिल में आए न जाने, का नाम ले, मेहमान नवाजी का सलीका निकालिए। वाह। मेहमान नवाजी का सलीका निकालिए। वाह वाह वाह। दोस्तों शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। आजकल हम ऐसे लोगों से अक्सर रूबरू हो जाते हैं जिनके चेहरे पर चेहरे होते हैं। तो कुछ मिसरे और देती हूँ कि तुम दुश्मनी भी रखो, तुम दुश्मनी भी रखो और प्यार भी जताओ, तुम दुश्मनी भी रखो और प्यार भी जताओ, ये रस्म ना चलेगी जो हो नजर वो आओ, जो हो नजर वो आओ। और आसा बहुत है लड़ना, जैसा कि आजकल हम सभी देखते हैं कि आसा बहुत है लड़ना छोटी सी बात लेकर, आसा बहुत है लड़ना छोटी सी बात लेकर, मुद्दा कोई हो तुम पे तो हमको आजमाओ, मुद्दा कोई हो तुम पे भाई वाह हमको आजमाओ। बहुत शुक्रिया। अब एक मुकम्मल गजल पेश करती हूँ और मतलब कुछ यूँ है कि तुम अपना फर्ज अदा कर सको तो बेहतर, तुम अपना फर्ज अदा कर सको तो बेहतर हो, गम के दामन में खुशी भर सको तो बेहतर हो, गम के दामन में खुशी भर सको तो बेहतर हो। दोस्तों आज का हर इंसान अपने आप को भगवान समझने लगा है। ऐसे लोगों के लिए एक शेर कहा है कि खुदा तो बनते हो, खुदा तो बनते हो इंसान की तरह एक बार, खुदा के कहर से भी डर सको तो बेहतर हो, वाह खुदा के कहर से भी डर सको तो बेहतर हो, कोई चराग किसी घर का बुझ भी जाए तो, कोई चराग किसी घर का बुझ भी जाए तो, घर में उम्मीद रवा कर सको तो बेहतर हो, घर में उम्मीद रवा कर सको तो बेहतर हो, जहां बुजुर्ग भी इज्जत से जी सके खुलकर, जहाँ बुजुर्ग भी इज्जत से जी सके खुलकर, बना वो प्यार का तुम घर सको
तो बेहतर हो, बना वो प्यार का तुम घर सको तो बेहतर हो। ज़हनो दिल जिनके हैं तारीख जरा तुम उनमें, वाह। ज़हनो दिल जिनके हैं तारीख जरा तुम उनमें, रोशनी इल्म की गर कर सको तो बेहतर हो। है से लब हंसी जिनके लिए तरसती है, वाह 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 वाह। है से लब हंसी जिनके लिए तरसती है, उन पे मासूम खुशी धर सको तो बेहतर हो। और ये शेर बतौर खास देखिएगा कि वतन में भूख गरीबी जहाँ भी बसती है, वाह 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 वाह। वतन में भूख गरीबी जहाँ भी बसती है, किसी का पेट वहाँ भर सको तो बेहतर हो। किसी का पेट वहाँ भर सको तो बेहतर हो। वतन की राह में मरना तो फख्र देता है, वाह। वतन की राह में मरना तो फख्र देता है, वतन के वास्ते जी गर सको तो बेहतर हो। वाह वाह वाह। वतन की राह में मरना तो फख्र देता है, वतन के वास्ते जी गर सको तो बेहतर हो। दर्द ज्यादा ही सही तन्हा खुशी के सदके, गुजारा दर्द में भी कर सको तो बेहतर हो। गुजारा दर्द में भी कर सको तो बेहतर हो। बहुत शुक्रिया मोहतरम, बहुत धन्यवाद। आइए सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। शायरी एक ऐसी सिन्फ है कि जितने भी फ़नून लतीफ़ा हैं उसमें शायरी को बड़ी अहमियत हासिल है, और यही वजह है कि शायरी तमाम ज़बानों में की जाती है, शायरी हर मुल्क में की जाती है, शायरी हर मौके पर हमारा साथ देती है। अगर हम हिंदुस्तान की बात करें तो जब आज़ादी की जंग हम लोग लड़ रहे थे, हमारे बुज़ुर्ग लड़ रहे थे, तो शायरों ने एक नया वलवला, नया जोश हमारे मुजाहिदीन आज़ादी के दिलों में भर दिया था, उनकी आंखों को रोशनी दी थी। जब मुल्क आज़ाद हुआ तो आज़ादी के तहफ़ के लिए हमारे शोरा ने नगमात गाए हैं। आइए हम इसी सिलसिले में अब शामिल करते हैं उस शायर को कि जो सिर्फ अपनी ज़ात का किस्सा बयान नहीं करता है बल्कि कायनात की जो सच्चाइयाँ हैं उनको भी अपनी गज़ल का, अपनी शायरी का, अपनी नज़मों का हिस्सा बनाता है। मेरी मुराद है जनाब ज़ाकिर अली ज़ाकिर साहब से तशरीफ़ लाएँ और अपनी शायरी से नवाजें। जनाब ज़ाकिर अली ज़ाकिर साहब, आप सब लोगों को यौम जमहूरिया की बहुत बहुत मुबारकबाद। यौम जमहूरिया के मौके पर एक नज़्म पेश करना चाहूँगा। अभी तुम हौसला रखना ज़रा सा मुस्कुरा देना, वाह। अभी तुम हौसला रखना ज़रा सा मुस्कुरा देना, अगर फूलों के खिलने में कोई ताखेर हो जाए, वाह। अगर फूलों को खिलने में कोई ताखेर हो जाए, समर मेहनत का मिलने में जरा सी देर हो जाए। अगर फूलों के खिलने में कोई ताखेर हो जाए, वाह वाह, समर मेहनत का मिलने में जरा सी देर हो जाए, और सबा को भी तुम्हारे आशियां से बैर हो जाए। अभी तुम हौसला रखना जरा सा मुस्कुरा दे, अभी तुम हौसला रखना जरा सा मुस्कुरा देना। बहुत खूब बहुत खूब। अगर ख्वाबों की ना तुमको कोई ताबीर मिल पाए, अगर ख्वाबों की ना तुमको कोई ताबीर मिल पाए, मुकद्दर को बदलने की ना कुछ तदबीर मिल पाए। बहुत खूब। अगर ख्वाबों को ना कोई तुम्हें ताबीर मिल पाए, मुकद्दर को बदलने की ना कुछ तदबीर बन पाए, खुशी की ना अगर तुमको कोई तहरीर मिल पाए, अभी तुम हौसला रखना जरा सा मुस्कुरा देना, अभी तुम हौसला रखना जरा सा मुस्कुरा देना। और अर्ज करता हूँ कि बड़े पेचीदा रस्ते हैं, कदम फिर भी बढ़ाना तुम। बहुत खूब। बड़े पेचीदा रस्ते हैं, कदम फिर भी बढ़ाना तुम, जहाँ के इम्तहानों में खुद ही को आजमाना तुम। बड़े पेचीदा रस्ते हैं, कदम फिर भी बढ़ाना तुम, जहाँ के इम्तहानों में खुद ही को आजमाना तुम, और किसी भी जुल्म के आगे कभी ना सर झुकाना तुम। अभी तुम हौसला रखना जरा सा मुस्कुरा दे, अभी तुम हौसला रखना जरा सा मुस्कुरा देना। और चमन में लौट आएंगे गए वो दिन बहारों से, वाह। चमन में लौट आएंगे गए वो दिन बहारों से, जहां कुछ और भी आगे हैं बाकी इन सितारों से। चमन में लौट आएंगे गए वो दिन बहारों से, जहां कुछ और भी बाकी हैं आगे इन सितारों से। अंधेरे खुद ब खुद छट जाएंगे, अंधेरे खुद ब खुद छट जाएंगे इन राह गुजारों से। जरा तुम हौसला रखना जरा सा मुस्कुरा देना, जरा तुम हौसला रखना जरा सा मुस्कुरा देना। और जरा सा अश्क भी देखो यहाँ तूफान उठाता है, जरा सा अश्क भी देखो यहाँ तूफान उठाता है,
वो देखो किस तरह मगरूर सूरज डूब जाता है। वाह, जरा सा अश्क भी देखो यहाँ तूफान उठाता है। वाह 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 वाह, वो देखो किस तरह मगरूर सूरज डूब जाता है और दिया नन्ना सा देखो किस तरह राहें जलाता है। बहुत खूब, जरा तुम हौसला रखना, जरा सा मुस्कुरा दे। बहुत बहुत शुक्रिया। आइए अगर हम हौसले की बात करें, मुस्कुराहट की बात करें, तो हमें एक ऐसे शायर की तरफ पहुंचना पड़ेगा कि जिसकी पूरी शायरी हमको एक तवानाई बख्शती है, एक हौसला बख्शती है। उनके दो शेरी मजमूए अभी हाल ही में मंजर आम पर आए हैं। पहला शेरी मजमूआ पसीने की खुशबू, जिसे अंदाज़ा होता है कि शायद उन्होंने मेहनत कशों की आवाज़ को उठाया है। उनकी दूसरी किताब अवध का चाँद, जो उनकी गज़लों का मजमूआ है। बुनियादी तौर पर आप इनकलाबी लबो लहजे के शायर हैं, इसलिए मैंने हौसले की बात हुई, मुस्कुराहट की बात हुई तो जनाब खालिद आज़मी को याद किया। मैं उनसे गुजारिश करता हूं कि आप तशरीफ़ लाएं और अपनी शायरी से नवाजें। जनाब खालिद आज़मी साहब तशरीफ लाएं। नाज़रीन, सबसे पहले यौम जम्हूरिया की बहुत बहुत मुबारकबाद, और इस मुबारकबाद में आपसे गुजारिश है कि दुआ करिए कि पूरे मुल्क में अमन अमान की फ़जा चलती रहे, कि सारी दुनिया से एकता हमारा वतन। अच्छा, सारी दुनिया से एकता हमारा वतन, सर बुलंदी हिमालय का साया फगन, जर्रा जर्रा है इसका किरण ही किरण, आबशारों का देखे कोई बांकपन, ये निराला चमन है हमारा वतन, ये निराला चमन है वो हमारा। सारी दुनिया से एकता हमारा वतन, सर बुलंदी हिमालय का साया फगन, जर्रा जर्रा है इसका किरण ही किरण, आबशारों का देखे कोई बांकपन, ये निराला चमन है हमारा वतन, ये निराला चमन है हमारा वतन। और आगे देखिए इरफान साहब कि मखजने उसने फितरत है जन्नत निशान। वाह, मखजने उसने फितरत है जन्नत निशान, गंगा जल में नहाया हुआ गुलसिता, गंगा जल में नहाया हुआ गुलसिता, इसके दामन में फूलों का है कारवां, इसके दामन में फूलों का है कारवां, देवताओं के स्नेह चूमे चरण, ये निराला चमन है, देवताओं के स्नेह चूमे चरण, वो निराला वतन है हमारा चमन। और आखिरी बंद देखिएगा कि मुंबई इसकी पायल की झनकार है। वाह, क्या बात, मुंबई इसकी पायल की झनकार है, लखनऊ इसकी दानिश का गुलजार है, मुंबई इसकी पायल की झनकार है, लखनऊ इसकी दानिश का गुलजार है, दिल्ली दिल्ली माथे की बिदिया का पिंदार है, दिल्ली माथे की बिदिया का पिंदार है, इसकी जीनत और इज्जत है गंगो जमन, इसकी जीनत और इज्जत है गंगो जमन, ये निराला चमन है। मुंबई इसकी पायल की झनकार है, मुंबई इसकी पायल की झनकार है, लखनऊ इसकी दानिश का गुलजार है, लखनऊ इसकी दानिश का गुलजार है, दिल्ली माथे की बिदिया का पिंदार है, दिल्ली माथे की बिदिया का पिंदार है, इसकी जीनत और इज्जत है गंगो जमन, ये निराला चमन है हमारा, ये निराला चमन है, ये निराला चमन है। एक खालिस गजल है पूरी कि आप क्या मिल गए जिंदगी मिल गई, आप क्या मिल गए जिंदगी मिल गई, आप क्या मिल गए जिंदगी मिल गई, जिससे महरूम था वो खुशी मिल गई। बहुत अच्छा है भाई, वाह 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 वाह। आप क्या मिल गए जिंदगी मिल गई, जिससे महरूम था वो खुशी मिल गई, और जिंदगी में अंधेरा अंधेरा सा था, अंधेरा अंधेरा अच्छा सा, जिंदगी में अंधेरा अंधेरा सा था, आपको देख कर रोशनी, वाह आपको देख कर रोशनी, जिंदगी में अंधेरा अंधेरा सा था, आपको देखकर रोशनी मिल गई। एक बड़ा शेर जो हमें पसंद, जावेद भाई, इरफान भाई, मोइन भाई जी, इरशाद, कि मौजिजा एक हुआ दफातन तुम मिले, मौजिजा मतलब चमत्कार, दफातन का मतलब एक बैग, मौजिजा एक हुआ दफातन तुम मिले, मौजिजा एक हुआ दफातन तुम मिले, मेरे लब सिल गए खामोशी मिल, मेरे लब सिल गए खामोशी मिल गई, मेरे लब सिल गए खामोशी मिल गई, मैंने पूछा कि कैसी गुजरती है अब, वाह वाह वाह, मैंने पूछा कि कैसी गुजरती है अब, उनकी आंखों में देखा नमी मिल गई, मैंने पूछा कि कैसी गुजरती है अब, उनकी आंखों में देखा नमी मिल गई, और मैंने रब से कहा दे दे दो गज जमीन, वाह मैंने रब से कहा दे दे दो गज जमीन, मुझको महबूब की जब गली मिल गई, महबूब की जब गली मिल गई। और इजाजत हो तो ये गजल के दो तीन शेर, बिल्कुल साहब आप तो मुकम्मल इजाजत, मैं तेरी जुल्फ के साए में समर जाऊंगा, वाह मैं तेरी जुल्फ के साए में, मोइन भाई आज खालिस गजल सुना रहे हैं,
बहुत अच्छी आराम कर रहा है, बहुत अच्छी गजल है। मैं तेरी जुल्फ के साहे में समर जाऊंगा, सुबह के ताजा गुलाबों सा निखर जाऊंगा। वाह। मैं तेरी जुल्फ के साहे में समर जाऊंगा, सुबह के ताजा गुलाबों सा निखर जाऊंगा, और तू अगर चल दे मेरे साथ हम सफर बनकर, तू अगर चल दे मेरे साथ हम सफर बनकर, मैं आसमां की बुलंदी से गुजर जाऊंगा, मैं आसमां की बुलंदी से गुजर जाऊंगा। तू अगर चल दे मेरे साथ हम सफर बनकर, मैं आसमां की बुलंदी से गुजर जाऊंगा। और एक इरफान भाई देखिएगा, जावेद भाई, शायद मैडम डॉक्टर, एक अलग तरीके से हमने पेश किया है कि एक सनम खाना बना रखा है दिल में। बहुत खूब। एक सनम खाना बना रखा है दिल में मैंने, एक सनम खाना बना रखा है दिल में मैंने, तुझसे मिलने के लिए क्यों तेरे घर जाऊंगा, तुझसे मिलने के लिए क्यों तेरे घर जाऊंगा। एक सनम खाना बना रखा है दिल में मैंने, तुझसे मिलने के लिए क्यों तेरे घर जाऊंगा। और आखिरी शेर देखिएगा कि मैं हूँ डरता नहीं दरिया के तलातुम से कभी। बहुत खूब। कहीं ना कहीं आई, मैं हूँ डरता नहीं दरिया के तलातुम से कभी, मैं हूँ डरता नहीं दरिया के तलातुम से कभी, किश्तिए अज़्म से मैं पार उतर जाऊंगा, किश्तिए अज़्म से मैं पार उतर जाऊंगा, मैं तेरी जुल्फ के साए में समर जाऊंगा, सुबह के ताजा गुलाबों से निकल जाऊंगा। बहुत बहुत शायरी एक फन होता है, लेकिन शायर एक फन है, शायर का एक मर्तबा है, लेकिन शायरी के साथ निज़ामत करना भी उससे भी बड़ा फन होता है। उस निज़ामत के फ़राइज़ को बहुत देर से अंजाम दे रहे हैं, हमें दावत दे के बुला रहे हैं और हमारी खसूसियत बता रहे हैं कि क्या हैं, वैसे कुछ ज़्यादा ही बता रहे हैं। नाज़िम झूठ भी बहुत अच्छी तरह बोलना जानता है, ये सच्चाई है कि लोगों के बारे में अच्छी बातें करता है। तो आइए, हमारे बड़े अजीज़ दोस्त हैं जिसे मैं दावत सुखन देना चाहता हूँ, और शायरी की दुनिया में भी अजीज़ हैं और मेरे भी अजीज़ हैं, उनके लिए चार मिसरे खुद के कहूँगा कि तुम जो आ जाओ तो महफिल को चरागा कर दूँ, वरना जी चाहता है ज़िंदगी बीरा कर दूँ, और शब निसाद की ख्वाहिश में जी रहा हूँ मैं, तुम चले आओ तो आबाद शबिस्ता कर दूँ। आइए मोइन शादाब साहब को, उस शबिस्ता को आबाद करने के लिए मैं दावत सुखन देता हूँ जनाब मोइन शादाब साहब आप के सामने। बहुत शुक्रिया, उतनी ताली बजाई थी जाकिर भाई के लिए बजाई थी आप लोगों ने जी। डॉक्टर सलमा शाहीन साहिबा की इजाज़त, श्रीकांत सक्सेना साहब हमारे बड़े करम फरमा यहाँ तशरीफ़ फरमा है, कुछ पुराने साथियों से भी मुलाकात हुई, आकिल बिन ज़ियाद साहब बैठे हैं मुशायरा सुन रहे हैं, आबिद कामिल साहब, आबिद कामिल कहा जाए, सालिम भी कहीं चले गए। बहरहाल मैं चंद शेर पढ़ता हूँ, पहले चार मिसरे आज के मौजू की मुनासबत से आपकी खदमत में पेश कर रहा हूँ। अर्ज़ करता हूँ कि आपको आफियत मुबारक हो, आपको आफियत मुबारक हो, मुल्क की खैरियत मुबारक हो, आपको आफियत मुबारक हो, मुल्क की खैरियत मुबारक हो, ये तहफ़ुज़ का अपने ज़ामिन है, योम जमहूरियत मुबारक हो, ये तहफ़ुज़ का अपने ज़ामिन है, योम जमहूरिया मुबारक हो, योम जमहूरिया मुबारक हो। चंद शेर जहाँ जहाँ से मुझे याद आएंगे आपकी खिदमत करूँगा। अर्ज़ करता हूँ कि आंसू हैं न आहें न कोई दुख है न गम है, आंसू हैं न आहें न कोई दुख है न गम है, इस बार का ये इश्क तो औसत से भी कम है, आंसू है ना आहे, बहुत अच्छा है, न कोई दुख है ना गम है, इस बार का ये इश्क तो औसत से भी कम है। और शेर पढ़ता हूँ, ये आपके कहीं काम ज़रूर आएगा, भेज दीजिएगा कहीं। पेश करता हूँ कि इसमें रदीब बदल गई, उस पर तवज्जो न दें, बस शेर सुन लें कि इस बार का ये इश्क तो औसत से भी कम है कि हम आखिरी नंबर पे हैं फहरिस्त में उसकी, हम आखिरी नंबर पे हैं फहरिस्त में उसकी, जब कोई मयस्सर नहीं होता है तो हम हैं, हम आखिरी आखिरी नंबर पे हैं फहरिस्त में उसकी, बराबर खिलाड़ी है, हम आखिरी नंबर पे हैं फहरिस्त में उसकी, अच्छा अच्छा, जब कोई मयस्सर नहीं होता है तो हम हैं, जब कोई मयस्सर नहीं होता है तो हम हैं,
अर्ज करता हूँ कि जो लब पे आग जबा पर बबूल लगता है, जो लब पे आग जबा पर बबूल लगता है वो अपनी आंखों में खुशबू फजूल लगता है। जो लब पे आग जबा पर बबूल लगता है वो अपनी आंखों में खुशबू फजूल लगता है। और शेर पढ़ता हूँ कि मिलो जो उससे तो ऐनक भी साथ ले जाना, मिलो जो उससे तो ऐनक भी साथ ले जाना, खबर ये है कि वो मुट्ठी में धूल लगता है। मिलो जो उससे तो ऐनक भी साथ ले जाना, अच्छा मोइन भाई जिंदाबाद। मिलो जो उससे तो ऐनक भी साथ ले जाना, खबर ये है कि वो मुट्ठी में धूल लगता है, खबर ये है कि वो मुट्ठी में धूल लगता है। एक मतला और पढ़ रहा हूँ, अर्ज करता हूँ कि उम्र भर को मेरा होना भी नहीं चाहता वो, उम्र भर को मेरा होना भी नहीं चाहता वो, मुझको आसानी से खोना भी नहीं चाहता। उम्र भर को मेरा होना भी नहीं चाहता वो, मुझको आसानी से खोना भी नहीं चाहता वो, उससे उठता भी नहीं सीने पे रखा हुआ बोझ, उससे उठता भी नहीं सीने पे रखा हुआ बोझ, और खुलकर कभी रोना भी नहीं चाहता। उससे उठता भी नहीं सीने पे रखा हुआ बोझ और खुलकर कभी रोना भी नहीं चाहता वो। एक शेर मेरे पास है, बहुत दिनों से है वो शेर, वो ना गज़ल मुकम्मल होती है ना उसका मतला होता है, तो मैं कब तक इंतज़ार करूं, शेर पढ़ देता हूं मैं। अरे गुम अगर सुई, अकेला शेर है वो भी पढ़ दूंगा, सुई वाला अर्ज करता हूं, ये अकेला शेर है लेकिन अकेला ही मुझे अच्छा लगता है, पढ़ता हूं। अर्ज करता हूं कि ज़रा सी देर को तुम अपनी आँखें दे दो मुझे, शेर देखे। सुने इरफान भाई, अरे सुना है कि ज़रा सी देर को तुम अपनी आँखें दे दो मुझे, ये देखना है कि मैं तुमको कैसा लगता हूँ। जरा सी देर को तुम अपनी आँखें दे दो मुझे, लड़कियाँ भी पढ़ सकती हैं, ये देखना है कि मैं तुमको कैसी लगती हूँ, ये कह के आप काम में ला सकती हैं कि ज़रा सी देर को तुम अपनी आँखें दे दो मुझे, ये देखना है कि मैं तुमको कैसा लगता हूँ। चंद शेर और पढ़ता हूँ, इजाज़त चाहता हूँ। अर्ज करता हूँ कि पहले यूँ करता है कुछ ख्वाब दिखाता है मुझे, पहले यूँ करता है कुछ ख्वाब दिखाता है मुझे, फिर वो ताबीर बताता है डराता है मुझे। पहले यूँ करता है कुछ ख्वाब दिखाता है मुझे, फिर वो ताबीर बताता है डराता है मुझे। और शेर पढ़ता हूँ कि क्यों किसी चांद का एहसान उठाया जाए, क्यों किसी चांद का एहसान उठाया जाए, यानी रास्ता तो ये जुगनू भी दिखाता है मुझे। क्यों किसी चांद का एहसान उठाया जाए, क्यों किसी चांद का एहसान उठाया जाए, यानी रास्ता तो ये जुगनू भी दिखाता है मुझे। और आखिरी शेर पेश करता हूँ कि जिस्म नासूरों से सजना ही था तुमने शादाब, जिस्म नासूरों से सजना ही था तुमने शादाब, पट्टियाँ धोई थी जख्मों को कहाँ धोया था, पट्टियाँ धोई थी जख्मों को कहाँ धोया था, तुम अगर सुई भी हो जाए तो दिल दुखता है, और हमने तो मोहब्बत में तुझे खोया था। बहुत शुक्रिया दोस्तों। एक ऐसी शायरा कि जिन्होंने न सिर्फ अपने दिल के नगमात गाए हैं बल्कि हमारे समाज के, हमारे आसपास के जो मसाइल हैं उनको भी अपनी गज़ल का खूबसूरत रंग बनाया है, और ये हुनर आता है मोहतरमा अलीना इत्रा साहिबा को। मैं उनसे गुजारिश करता हूँ कि वो तशरीफ लाएँ और इस शेरी कारमा को आगे बढ़ाएं। मोहतरमा अलीना इत्र साहिब। अपनी मिट्टी पे अगर नाज नहीं कर सकते, वाह, अपनी मिट्टी पे अगर नाज नहीं कर सकते, जिंदगी हम तेरा आगाज नहीं कर, वाह वाह बहुत अच्छा। अपनी मिट्टी पे अगर नाज नहीं कर सकते, जिंदगी हम तेरा आगाज नहीं कर सकते। और दो चार शेर और पेश करती हूँ। इरशाद। यूं काबा व काशी में किधर ढूंढ रहे हैं, यूं काबा व काशी में किधर ढूंढ रहे हैं, रहता नहीं रब आप जिधर ढूंढ रहे हैं, यूं काबा व काशी में किधर ढूंढ रहे हैं, रहता नहीं रब आप जिधर ढूंढ रहे हैं,
हर मोड़ पे मिल जाते हैं शेख और ब्रह्मन। वाह। हर मोड़ पे मिल जाते हैं शेख और ब्रह्मन, हर मोड़ पे मिल जाते हैं शेख और ब्रह्मन, मिलते नहीं इंसान अगर ढूंढ रहे। वाह वाह वाह। मिलते नहीं इंसान अगर ढूंढ रहे हैं, और तैयार हो आशिक जहां मिटने को वतन पर। बहुत खूब। तैयार हो आशिक जहां मिटने को वतन पर, तैयार हो आशिक जहां मिटने को वतन पर, हम ऐसा मोहब्बत का नगर ढूंढ रहे हैं। वाह वाह वाह। हम ऐसा मोहब्बत का नगर ढूंढ रहे हैं। और ये शेर भी देखें कि आया ना अभी फर्श पे रहने का सलीका, आया ना अभी फर्श पे रहने, आया ना अभी फर्श पे रहने का सलीका, आया ना अभी फर्श पे रहने का सलीका, और अर्श पे अपने लिए घर। आया ना अभी फर्श पे रहने का सलीका, और अर्श पे अपने लिए घर ढूंढ रहे। क्या कहने की। मोहतरमा अलीना इतरस साहिबा जो अपने कलाम की खुशबू फिजाओं में बखेर रही थी, आइए हजरात इस शेर के साथ कि वतन की रेत मुझे एड़ियाँ रगड़ने दे, मुझे यकीन है पानी यहीं से निकलेगा। मैं एक ऐसे शायर को ज़हमत सुखन देना चाहता हूँ कि जिनकी शायरी मोहब्बतों का पैगाम आम करती है, जिनके पास सिर्फ मोहब्बतें हैं। मैं एक शेर के साथ जनाब इरफान आज़मी साहब से गुजारिश करने जा रहा हूँ। इरफान आज़मी साहब जो दिल्ली का मौजूदा शेरी मंजरनामा है उसका बड़ा खूबसूरत रंग है, यानी उनकी शायरी के बग़ैर इस वक्त का जो मुआसिर अदब है उसका चेहरा मुकम्मल नहीं होता है। मैं जनाब इरफान आज़मी साहब से गुजारिश कर रहा हूँ इस शेर के साथ कि मुझ में थोड़ी सी जगह भी नहीं नफ़रत के लिए, मुझ में थोड़ी सी जगह भी नहीं नफ़रत के लिए, मैं तो हर वक्त मोहब्बत से भरा रहता हूँ। जनाब इरफान आज़मी साहब से मैं गुजारिश गुजार हूँ। आप सबको यौम जमहूरिया की मुबारकबाद देते हुए अपने शेरी सफ़र का आगाज़ कर रहा हूँ। ये तो नहीं कहूँगा कि तालियाँ बजा दीजिए, हाँ अगर शेर पसंद आए तो हौसला अफजाई कर दीजिएगा। अर्ज करता हूँ कि कभी वफा का कभी एतबार का रोना, कभी वफा का कभी एतबार का रोना, कभी वफा का कभी एतबार का रोना, और भरम न खोदे कहीं बार बार का रोना। कभी एतबार का रोना, भरम न खोदे कहीं बार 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 का रोना। और एक शेर मतला बतौर खास नजर कर रहा हूँ। अर्ज करता हूँ कि सुनो एक बात कहना चाहता हूँ। बहुत अच्छा मतला है। सुनो एक बात कहना, एक बात कहना चाहता हूँ, मैं अब खामोश रहना चाहता हूँ। सुनो एक बात कहना चाहता हूँ, मैं अब खामोश रहना चाहता हूँ, और बज़ाहिर हूँ दिया छोटा सा लेकिन, बज़ाहिर हूँ दिया छोटा सा लेकिन, हवा की इज्जत में रहना चाहता हूँ। बज़ाहिर हूँ दिया छोटा सा लेकिन, हवा की इज्जत में रहना चाहता हूँ। मतलब है कि मुझे सताने के पहलू तलाश करता है, मुझे सताने के पहलू तलाश करता है, मुझे सताने के पहलू तलाश करता है, वो मेरी आंखों में जुगनू तलाश करता है। वाह। मुझे सताने के पहलू तलाश करता है, वो मेरी आंखों में जुगनू तलाश करता है। और एक मतला और दो तीन शेर और फिर इख्तिताम। मतला बराए मतला है, इरशाद हमारे मोहती मोहतरम मौजीज वाजपेयी जी मौजूद हैं। अर्ज करता हूँ कि मतला बराए मतला अर्ज करता हूँ कि बिछड़ने वाले का मुतलक ख्याल थोड़ी है, बिछड़ने वाले का मुतलक ख्याल थोड़ी है, बिछड़ने वाले का मुतलक ख्याल थोड़ी है, हमारी आंखों में रंगे मलाल थोड़ी है। बिछड़ने वाले का मुतलक ख्याल थोड़ी है, हमारी आंखों में रंगे मलाल थोड़ी है। और सलमा शाहीन साहिबा शेर नज़र कर रहा हूँ कि ये मसलहत का ताल्लुक है दरमियाँ वरना,
ये मصلحت کا تعلق ہے درمیان ورنہ اسے میرا مجھے اس کا خیال تھوڑی ہے یہ مصلحت کا تعلق ہے درمیان ورنہ اسے میرا مجھے اس کا خیال تھوڑی ہے بہت خوب اور اس شعر میں ایک لفظ آیا ہے زوال جس کا مطلب ہے پتن ڈاؤن فال عرض کرتا ہوں اسے میرا مجھے اس کا خیال تھوڑی ہے یہ ڈوبتا ہوا سورج ہے پھر سے نکلے گا یہ ڈوبتا ہوا سورج ہے پھر سے نکلے گا ہماری ہار ہوئی ہے زوال تھوڑی ہے یہ ڈوبتا ہوا سورج پھر سے نکلے گا ہماری ہار ہوئی ہے زوال تھوڑی ہے اور تمہیں پتا نہیں ہم کس کے غم میں زندہ ہیں تمہیں پتا نہیں ہم کس کے غم میں کس کے غم میں زندہ ہیں جواب ہے یہ ہمارا سوال تھوڑی ہے جواب ہے یہ ہمارا سوال تھوڑی ہے بہت خوب آخری ایک مطلب اور ایک شعر معین میاں ارشاد مطلب ہے کہ شہر کب سو گیا پتا ہی نہیں شہر کب سو گیا پتا ہی نہیں شہر کب سو گیا پتا ہی نہیں پتا ہی نہیں اور میں تو گھر سے کہیں گیا ہی نہیں واہ شہر کب سو گیا پتا ہی نہیں واہ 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 میں تو گھر سے کہیں گیا ہی نہیں اور چاند بستر پہ آ کے سو بھی گیا چاند بستر پہ آ کے سو بھی گیا چاند بستر پہ آ کے سو بھی گیا آسمان پر تو کچھ بچا ہی نہیں واہ چاند بستر پہ آ کے سو بھی گیا کیا کہنے آسمان پر تو کچھ بچا ہی نہیں اور سارے خواب اس کے نام کر ڈالے سارے خواب اس کے نام کر ڈالے سارے خواب اس کے نام کر ڈالے اپنی آنکھوں میں کچھ بچا ہی نہیں واہ بہت شکریہ بہت شکریہ سنو ایک بات کہنا چاہتا ہوں میں اب خاموش رہنا چاہتا ہوں جناب عرفان اعظمی صاحب اپنی وہ شاعری سنا رہے تھے جہاں خاموشی بھی گفتگو کرتی ہے آئیے شعروں کے ساتھ ہم اس شاعر سے گزارش کریں کہ جس کے یہاں زندگی کے بہت سے خوشگوار اور ناخوشگوار پہلو غزل کی شکل میں برآمد ہوتے ہیں میں جناب شاہد انور کی بات کر رہا ہوں شاہد انور صاحب جتنا اچھا شعر کہتے ہیں اتنا ہی اچھا پڑھتے بھی ہیں گزارش گزار ہوں جناب شاہد انور صاحب سے تشریف لائیں اور اپنی جناب شاہد انور بہت شکریہ امید بھائی کام آئے گی وہاں کیا میری تقدیریں بھی کام آئیں گی وہاں کیا میری تقدیریں بھی خواب لٹتے ہو جہاں خواب کی تعبیریں بھی بہت عمدہ کام آئیں گی وہاں کیا میری تقدیریں بھی خواب لٹتے ہو جہاں خواب کی تعبیریں بھی ایسا لگتا ہے مجھے دیکھ رہی ہے پہم ایسا لگتا ہے مجھے دیکھ رہی ہے پہم جان لیوا ہوئی جاتی ہے یہ تصویریں ایسا لگتا ہے مجھے دیکھ رہی ہے پہم جان لیوا ہوئی جاتی ہے یہ تصویریں بھی قید میں رہ کے بھی اڑ جاتے ہیں اڑنے والے قید میں رہ کے بھی اڑ جاتے ہیں اڑنے والے ان پہ ناکام ہے صیاد کی تدبیریں بھی قید میں رہ کے بھی اڑ جاتے ہیں اڑنے والے ان پہ ناکام ہے صیاد کی تدبیریں بھی کیا کہنے بھائی اور شعر خاص طور سے سماعت فرمائیے گا ارشاد کہ چاندنی شعلہ بنی ہے کبھی سورج شبنم
चांदनी शोला बनी है कभी सूरज शबनम, हमने देखी है बदलती हुई तासीरें भी। वाह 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 वाह। चांदनी शोला बनी है कभी सूरज शबनम, हमने देखी है बदलती हुई तासीरें भी। और मोहन भाई शेर सुनिएगा। इरशाद इरशाद। खुद ब खुद टूटने लगती है बिखर जाती है, खुद ब खुद टूटने लगती है बिखर जाती है, मौसम में गुल का पता देती है जंजीरें भी। वाह वाह वाह। बहुत टूटने लगती है बिखर जाती है, मौसम में गुल का पता देती है जंजीरें भी। और मक्ता खास तौर से समाप्त फरमाइएगा जिसकी वजह से ये गजल कहनी पड़ी। ये कुछ तो हो दादे शुजात का जरिया शाहिद, कुछ तो हो दादे शुजात का जरिया शाहिद, ले चलो साथ ये टूटी हुई शमशीरें भी। दादे शुजात का जरिया शाहिद, ले चलो साथ ये टूटी हुई शमशीरें भी। ऐसा लगता है मुझे देख रही है पैहम, जान लेवा हुई जाती है ये तस्वीरें भी। बहुत शुक्रिया। क्या कहनी भाई। वाह वाह। जनाब शाहिद अनवर साहब अभी आपसे मुखातिब थे, ये मुशायरा अब अपनी आखिरी मंजिल में है। आप लोगों के तआवुन से, ख़ास तौर से जो हमारे सामईन इकराम है, तो बड़ी शख्सियात भी तशरीफ़ फरमा है, मैंने ज़िक्र भी किया था। अखिलेश यादव साहब ख़ुद बहुत अच्छे शायर हैं, इस मुशायरे को सुन रहे हैं। तो मेरा दिल चाह रहा कि हम आप लोगों के लिए तालियां बजाएंगे, लेकिन हमारी ताली चूँकि कमज़ोर होगी तो आप भी शामिल होइए, ये तालियां आपके लिए हैं। तो आपने इतना अच्छा सुना। आइए हजरात, अब एक बड़ा नाम जिसके लिए मैं ये चार मिसरे उनके स्वागत में, उनके इस्तकबाल में पढ़ रहा हूँ, जिसका हकदार था हमने उसी हक में रखा। तेरा ख़त आया तो चांदी के वरक में रखा, गम परस्ती की रिवायत नहीं तोड़ी हमने, तेरा आंसू भी गुलाबों के अरक में रखा। जब उर्दू हिंदी शायरी कविता और हिंदुस्तानी कविता का इतिहास लिखा जाएगा तो उसमें डॉक्टर लक्ष्मी शंकर वाजपेयी का नाम सुनहरे हरूफ में, स्वर्णिम अक्षरों में लिखा जाएगा। उन्होंने पूरी दुनिया का सफ़र किया है, हिंदुस्तानी शायरी को रिप्रेजेंट किया है दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में। गज़ल भी कहते हैं, कविता भी कहते हैं, मुक्तक भी लिखते हैं, यानी कि बहुत सी विधाओं में, बहुत सी असनाफ में उन्होंने तबाज़माई की। उनकी ख़ूबी यह है कि वो जितने लोकप्रिय या मकबूल हिंदी मंचों पर हैं उतनी ही मोहब्बत उन्हें उर्दू मुशायरों में हासिल होती है, और उसकी वजह यह है कि उन्होंने सिर्फ मोहब्बतों की ज़बान इस्तेमाल की है। मैं एक शेर उनकी नज़र करता हूँ, हफीज़ जालंधरी साहब का। हफीज़ जालंधरी ने कहा था कि हफीज़ अपनी बोली मोहब्बत की बोली, न उर्दू न हिंदी न हिंदुस्तानी। तो ये जो हिंदुस्तानी को उन्होंने मोहब्बत की बोली बनाया है, ये उनकी ख़ूबी है। मैं गुजारिश करता हूँ डॉक्टर लक्ष्मी शंकर वाजपेयी साहब से उनके कलाम। आप सभी को बहुत सारी बधाइयाँ, शुभकामनाएँ, और मैं चाहता हूँ कि जिनकी वजह से हमें आज़ादी मिली और आज हम ये जश्न मना रहे हैं, पहले उनकी कुछ बात कर ली जाए। तो मैं उन जंगे आज़ादी के जो जज्बात हैं उनको महसूस करने की कोशिश करिए। मैंने कुछ जंगे आज़ादी की जो घटनाएं हैं उनको छंदों में ढाल दिया है ताकि हमारी जो युवा पीढ़ी है वो समझ सके कि आज़ादी की लड़ाई के दौरान क्या भावनाएं थीं। तो सिर्फ दो छंद सुनाऊँगा। पहली घटना ये है कि जो हमारी पहली जंगे आज़ादी के नायक थे बहादुर शाह ज़फ़र,
तो उनको एक थाल में अंग्रेज अफसर उनके दो बेटों के कटे सिर पेश करता है कि आपके और आपकी बेगम के लिए तोहफा आया है ब्रिटिश गवर्नमेंट की तरफ से, ताकि उनका हौसला टूटे और जंगे आज़ादी से वो कदम वापस ले लें। छंद घटना ये है, मेरा छंद सुनिएगा। कि तोहफे में कटे शीश बेटों के जो पेश किए, कहा आप दोनों को ये एक एक फूल है। कि तोहफे में कटे शीश बेटों के जो पेश किए, कहा आप दोनों को ये एक एक फूल है। चौंके तो जरूर किंतु शांत होके बोले जफर, चौंके तो जरूर किंतु शांत होके बोले जफर, हरकत आपकी ये बेहद फिजूल है। और देश के लिए हुए हैं कुर्बान बेटे मेरे, और कुर्बानी देना अपना उसूल है। देश के लिए हुए हैं कुर्बान बेटे मेरे, और कुर्बानी देना अपना उसूल है। और जंग ये रहेगी जारी, बोले दो ये लंदन को, हमें आपका ये प्यारा तोहफा कबूल है। बहुत दूसरी घटना ये है कि 66 नामधारी सिखों को अंग्रेजी फौज ने तोपों से बांध के उड़ा दिया। घटना सिर्फ इतनी है, और घटना में क्या हुआ था वो छंद में सुनिए। इरशाद कि तोपों और जज्बात को महसूस करिए उन दिनों के, कि तोपों के मुंहों से बांधा गया नामधारियों को, पूछा गया है जो कोई ख्वाहिश बताइए। कि तोपों के मुंहों से बांधा गया नामधारियों को, पूछा गया है जो कोई ख्वाहिश बताइए। सिर्फ एक ख्वाहिश है कहा नामधारियों ने, बिनती है आपसे करम फरमाइए। क्या बिनती है? कि बिनती है आपसे करम फरमाइए, कि पीठ की तरफ से जो बांधा हमें आपने है, ये है अपमान हमें इससे बचाइए। पीठ की तरफ से जो बांधा हमें आपने है, ये है अपमान हमें इससे बचाइए। और तोपों के मुंहों पे सिर्फ सीने कर दे हमारे, फिर हमें बेहिचक तोपों से उड़ाए। वाह, क्या कहना। और शेर सुनिएगा। वो जब दरिया का हिस्सा था तो दरिया की रवानी था। वाह। वो जब दरिया का हिस्सा था तो दरिया की रवानी था, जो अब छूटा है दरिया से, तो बस ठहरा सा पानी है। वाह। छुपाए राज कितने। और गजल का आखिरी शेर क्या कहनी। ये हंसते फूल ये गाते परिंदे झूमती फसलें, ये हंसते फूल ये गाते परिंदे झूमती फसलें। अब उसका नाम जो भी हो, जो भी हो, उसी की मेहरबानी है। छुपाए राज कितने ही, सभी की जिंदगानी है। कोई भी शख्स हो सबकी अलग अपनी कहानी है। छुपाए बहुत बहुत शुक्रिया। क्या कहनी है। बाप। आई दोस्तों, ये मुशायरा बिल्कुल अपनी मंजिल से हमकनार हुआ चाहता है। मैं एक ऐसी शायरा से जो आज के इस मुशायरे की सदारत फरमा रही हैं, उनसे गुजारिश करना चाहता हूँ। डॉक्टर सलमा शाहीन साहिबा की शख्सियत वाकई किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। आप दरस व तदरीस से वाबस्ता हैं, लेकिन शायरी में जो कमाल उनको हासिल है, उसकी वजह से भी उनकी शोहरतें सरहदें पार कर चुकी है। आपकी समातों को महका देंगी डॉक्टर सलमा शाहीन साहिबा, मैं उनसे गुजारिश कर रहा हूँ। शुक्रिया मोइन शादाब साहब जी। इरशाद, यौम जमहूरिया पे तमाम अहले वतन को मुबारकबाद पेश करती हूँ।
तू जो हर पल मेरी उम्मीदों का हासिल होता, हौसला फिर हौसला हौसला फिर ना मेरा पापा सलासिल क्या बात है होता, हौसला फिर ना मेरा पापा सलासिल होता। वाह, और शेर देखें इरशाद, पल के तूफान की मौजों में जो कामिल होता, पल के तूफान की मौजों में जो कामिल होता, उसकी नजरों में कहाँ डूबता साहिल होता, उसकी नजरों में कहाँ डूबता साहिल होता। बहुत खूब। और ये शेर भी बतौर खास मुलाहिज़ा फरमाएं, इरशाद, मेरा महबूब नकाबात उलट देता गर, मेरा महबूब नकाबात उलट देता गर, होश खो देता कोई तो कोई बिस्मिल होता, होश खो मेरा महबूब नकाबात उलट देता गर, होश खो देता कोई तो कोई बिस्मिल होता, बहुत होश खो देता। बहुत शुक्रिया डॉक्टर सलमा शाहीन साहिबा आपका। डॉक्टर सलमा शाहीन साहिबा किसी कलाम के साथ ये मुशायरा जो हिंदी है हम के उर्वान से जश्न जमहूरियत के मौके पर मुनाकिद किया जा रहा था वो इख्ताम पजीर हुआ चाहता है।